इस ग्लास में से मैं लूंगा एक बूंद पानी और धीरे धीरे इसे कागज पे टपका दूंगा और उसके बाद धीरे से उसमें कलर डाल दूंगा। इसी प्रोसेस को रिपीट करके आज मैं एक छोटा सा पेंटिंग बनाने जा रहा हूँ और मुझे इस आर्ट को लगभग 5 मिनट के अंदर अंदर तैयार करना है, नहीं तो फिर कागज ये पानी को सोख लेगा। और यहाँ पे एक और मुसीबत ये भी है कि पानी की बूंद थोड़ी ऊंचाई से गिर गई तो वो फूट जाएगी। पानी की बूंदों को तो मैंने बना दिया, अब इसमें कलर करने की बारी है। गाइस, इस आर्ट को बनाने के लिए तो बहुत पेशेंस की जरूरत है, लेकिन आपको पता है जब कोई वीडियो को लाइक नहीं करता है ना तो